With that, I quickly take the pleasure of inviting Shri Sunil Kumar, Secretary to Government of India, Ministry of Panchayati Raj, to kindly address the gathering and share the keynote address on evidence-based development goals at all levels through Panchayat Development Index. Please put your hands together, give a warm welcome. Maniye Panchayati Raj Rajya Mantri Shri Kapil Moreshwar Patil Ji, मंच पर उपस्थित मेरे सहयोगी अधिकारीगण, इस पीडीआई कमेटी के सभी सदस्यगण जिन्होंने अपना बहुमूल्य समय निकालकर आज के इस वर्कशॉप में आकर अपने विचार प्रस्तुत किए हैं, चेयरमैन ऑफ द कमेटी श्रीमती जयश्री रघुनंदन हु जॉइंड अस वर्चुअली and all senior officials and officers from different states who have come today to attend this very important workshop. The report on the Panchayat Development Index has been accepted by the government, and today it has been formally released by the Honorable Minister of State. The Honorable Minister for Panchayati Raj, who was scheduled to attend this conference and launch this program, unfortunately, due to certain pressing matters, he could not be physically present today. But when this concept was explained to him and the whole sort of philosophy behind it, we received his full support as well as of our Honorable Minister of State. And Minister of State would mention that his experience and how this could be of use to all elected representatives at all levels. What is there in the report has already been explained. What needs to be done is what I will focus upon. I believe that this Panchayat Development Index is a logical culmination of the various steps that we have been taking over the last 10 years or so. It is more than 5 years that GPDP was launched. And now we have reached a stage where people are saying that yes, GPDP is something which needs to be further improved, further strengthened. It's also now over 4 years since Mission Antyodaya was launched by Ministry of Rural Development. Then the Honorable Prime Minister, right from the beginning, he has been focusing on that we need to focus on outcomes. What happens to the money that is spent? What are the outcomes that needs to be focused upon? So then we came up with the localization of the sustainable development goals. And that was also in line with the vision of Honorable Prime Minister, who had mentioned on numerous occasions that if the Panchayat decides to attain certain goal, then they will find the resources, they'll find the means, they'll find the method to achieve those goals. And we believe that Gram Panchayats, if they put their mind to it, then they are in a position to realize all the goals under each one of those 9 thematic areas. The pilot study done for 30 panchayats in Maharashtra has shown that how on certain themes, because attention has not been focused, say on being a women-friendly panchayat, or where engendered development takes place, why our performance of all these panchayats is relatively low? Kyun kam hai?
इसके पीछे है कि इस पर लोगों ने सोचा ही नहीं है कि हमें इस पर ध्यान देने की जरूरत है। अब जब पंचायत डेवलपमेंट इंडेक्स बन रहा है, सभी थीम्स पर आपके स्कोर आपके सामने है, तो पंचायत भी सोचेगी कि इस पर हमें कुछ करने की जरूरत है। और पिछले साल पंचायती राज दिवस का जो आइकॉनिक वीक हुआ था, उसमें तत्कालीन माननीय उपराष्ट्रपति महोदय ने लोकल सस्टेनेबल डेवलपमेंट गोल्स को रिलीज किया था, लॉन्च किया था। मुझे विश्वास है कि माननीय मंत्री जी, आपको स्मरण होगा कि इसी हॉल में उसका जो कंक्लूडिंग सेशन हुआ था, उसका भी आयोजन हुआ था और उसमें आपने ही सभी लोगों को संबोधित किया था। तो पिछले 1-1.5 साल में काफी प्रगति हुई है। जो नेशनल अवार्ड्स दिए गए, इस साल रिवैम्प किए गए, उसमें जो कुछ इंडिकेटर्स डाले गए, क्योंकि हमारे ये पंचायत डेवलपमेंट इंडेक्स और इसकी पूरी व्यवस्था उस समय तैयार नहीं थी, तो एडहॉक रिस्पांस के रूप में हम लोगों ने कुछ क्वेश्चनायर तैयार किए थे और उस पर सभी पंचायतों की प्रतिभागिता, उनकी सहभागिता हुई थी और उसके अच्छे परिणाम निकले। आज कुछ एक राज्यों में, उदाहरण के लिए उड़ीसा में, आज ही के दिन स्टेट गवर्नमेंट के द्वारा, उनके माननीय मुख्यमंत्री जी के द्वारा, जो अवार्ड विनिंग पंचायत थे उन्हें लोकल चैंपियन के रूप में सम्मानित किया जा रहा है। और भारत सरकार ने जितनी राशि दी थी, उससे ज्यादा राशि स्टेट गवर्नमेंट भी उनके विकास के लिए दे रही है। मुझे उम्मीद है कि दूसरे राज्यों में भी इन पंचायतों को, अवार्ड विनिंग पंचायत जो हैं, उन्हें लोकल चैंपियन के रूप में मान्यता दी जाएगी, उनके अनुभव से दूसरे पंचायत प्रेरणा लेंगे और यदि हर एक स्तर पर, राज्य सरकार, डिस्ट्रिक्ट एडमिनिस्ट्रेशन, ब्लॉक स्तर पर जो अधिकारी गण हैं, सभी लोग अगर इसमें मिलजुल करके प्रयास करेंगे तो हमें बहुत अच्छे परिणाम देखने को मिलेंगे। और कमोबेश जो है, ये बहुत हर्ष का विषय है, खुशी की बात है कि लगभग सभी राज्यों ने न केवल जो लोकलाइजेशन ऑफ सस्टेनेबल डेवलपमेंट गोल्स था उसे स्वीकार किया है, बल्कि उसमें अपने अपने तरीके से बढ़ चढ़कर आगे बढ़कर हिस्सा ले रहे हैं। सभी राज्यों में इस दिशा में कार्य प्रारंभ कर दिया गया। कई जगह पर लोग अपने लोकल इंडिकेटर्स भी तय कर रहे हैं कि वो किस लेवल पर, किस समय, किसके द्वारा डेटा कहां से कंपाइल किया जाएगा। और जैसा प्रेजेंटेशन में बताया गया कि जहां हरियाणा में 571 डेटा पॉइंट्स हैं, इंडिकेटर्स हैं, अरुणाचल में 84 है। और नेचुरली एक रिमोट हिल स्टेट में वी कैनॉट एक्सपेक्ट कि दे विल हैव बी हैविंग डेटा, अवेलेबल डेटा ऑन ऑल दीज डेटा पॉइंट्स। तो ये हमारे सामने एक रोड मैप रखता है कि आगे हमें कैसे बढ़ना है। जो डेटा कंपाइल हो रहा है, डेटा वैलिडेशन की क्या जरूरत है, उस पर भी प्रकाश डाला गया है। और आज की इस बैठक में हम लोगों ने स्टेट्स के प्लानिंग डिपार्टमेंट को भी विशेष रूप से आमंत्रित किया था और मुझे खुशी है कि कई राज्यों के प्लानिंग डिपार्टमेंट के भी रिप्रेजेंटेटिव्स यहां मौजूद हैं, क्योंकि जो डिपार्टमेंट ऑफ स्टेटिस्टिक्स है, दैट इज अ प्रोफेशनली ट्रेन्ड एंड कॉम्पिटेंट बॉडी फॉर कलेक्शन ऑफ डेटा, फॉर एनालाइजिंग डेटा। और मौसपी के अधिकारी डॉक्टर संजय ने बहुत ही अच्छी तरीके से बताया कि कंज्यूमर प्राइस इंडेक्स की जो रिपोर्ट, मंथली रिपोर्ट ये जारी करते हैं, उसमें किस तरह से कितने पॉइंट्स पर डेटा कंपाइल की जाती है, डेटा वैलिडेशन होता है और विभिन्न जो स्टेटिस्टिकल टूल्स हैं उनके माध्यम से एक उसकी स्टैंडर्ड को मेंटेन किया जाता है। जो कदाचित व्हेन वी आर कलेक्टिंग डेटा फॉर डिफरेंट प्रोग्राम्स एट द मिनिस्ट्री लेवल, दैट डेटा वैलिडेशन इज समटाइम्स
lost sight of. This is an area where we need to work together. And I believe that in the development of this Panchayat Development Index, the way data is collected, validated at all levels, starting from the block to district to state and the national level, apart from the various IT tools that have become available now, there will be the need and requirement to put in place a system where officers, trained officers at the block, district and state level do physical validation of data which is being thrown up through sample meeting, through means like sample survey and other tools which are available with them. That will improve the quality of data. Or is data ka prayog na keval sambandhit vibhag karenge har ek star par, rajya star se lekar ke district or block star tak, balki panchayate bhi karengi, gram panchayat bhi karegi, gram panchayat ki standing committee bhi karegi. Jaisa purv ke vaktaon ne bataya ki is pure scheme mein कौन कौन अलग अलग स्टेक होल्डर्स हैं. और मेरा तो यह भी मानना है कि यदि हम इस डेटा को सही तरीके से असेंबली कॉन्स्टिट्यूएंसी वाइज और पार्लियामेंट्री कॉन्स्टिट्यूएंसी वाइज हम इसको सही तरीके से प्रोजेक्ट करके जो संबंधित एमएलएज हैं, संबंधित एमपीज हैं, उनके समक्ष अगर हम वार्षिक रूप से भी रखते हैं तो कई मायने में उनके लिए भी यह बहुत ही उपयोगी डेटा उपलब्ध होगा, जहां पर वो तय कर सकेंगे, वो देख सकेंगे कि उनके क्षेत्र में, उनके संसदीय या विधानसभा क्षेत्र में कौन सा गांव है, कौन सा पंचायत है जहां किस थीम पर विशेष कार्य करने की जरूरत है. वो जब संबंधित विभागीय मंत्री से भेंट करेंगे तो वो डिमांड कर सकते हैं कि इस पंचायत में, मेरे क्षेत्र के इस पंचायत में आप ये इंटरवेंशन कीजिए. कुछ चीजें होंगी जहां पर फिजिकल इंफ्रास्ट्रक्चर की जरूरत होगी, लेकिन कुछ चीजें हैं, कुछ इंडिकेटर्स हैं जहां पर जो शिक्षक तैनात है, उदाहरण के लिए ड्रॉप आउट रेट, उसमें पैसा खर्च होने की जरूरत नहीं है, राज्य सरकार से या भारत सरकार से पैसा की जरूरत नहीं है, वहां पर कम्युनिटी एक्शन की जरूरत है. जो शिक्षक वहां पर तैनात हैं उनके द्वारा अपने कार्य को बेहतर और मुस्तैदी के साथ करने की जरूरत है, और वो अगर कम्युनिटी प्रेशर होगा, पंचायत का दबाव होगा, पंचायत के द्वारा उसकी मॉनिटरिंग की जाएगी, तो उसमें बेहतरी या इंप्रूवमेंट संभव है बगैर किसी ये खेल. तो जरूरत है कि वी नीड टू फोकस ऑन दोज पॉइंट्स कि ड्रॉप आउट रेट, आपका लर्निंग आउटकम्स जो है, ये नहीं होना चाहिए कि कक्षा आठ हम पास कर जाएं और हमें मतलब एक पैराग्राफ पढ़ना भी नहीं आता हो. तो ये सारी चीजें अगर ऊपर आती हैं एंड इफ ऑल दीज गेट थ्रोन अप थ्रू दिस पंचायत डेवलपमेंट इंडेक्स, तो देन इट इज एक्सट्रीमली पॉसिबल कि वी कैन अचीव बेटर रिजल्ट्स विथ फोकस्ड अटेंशन एंड इंटरवेंशन. इसी तरह जो महिलाओं के एनीमिया का इंसिडेंस के जो लाइट आई इन 30 पंचायतों में, वेरी हाई, अगर नेशनल एवरेज 50% है तो यहां पर 80-90% हो रहा है, तो पंचायत वहां पर क्या कर सकती है, हर एक इंडिविजुअल अपने घर में क्या कर सकता है कि महिलाओं के स्वास्थ्य को बेहतर कर सके. तो इस तरह की कई चीजें सामने आएंगी. मुझे खुशी है कि महाराष्ट्र के एक पंचायत के ग्राम सेवक ने भी बताया कि जब सारी चीजें उनके सामने स्पष्ट की गईं, तो उन्हें लगा कि इससे वो अपना कार्य कैसे बेहतर कर सकते हैं, इसमें भी उन्हें भी मदद मिलेगी, उनके सरपंच को भी मदद मिलेगी, जितने वार्ड मेंबर्स हैं सभी को मदद मिलेगी. और ये हम लोगों के सामने करने का दायित्व है कि हम इसे केवल एक कागज में, एक रिपोर्ट में
बंद कमरे में चंद अधिकारियों और कर्मचारियों तक ही इसे सीमित नहीं रखे, इसे हम आम जनता तक ले जाएं, ताकि कल सभी लोग पूछने लगे कि आप बताइए कि पंचायत विकास सूचकांक में हमारा पंचायत कहां है। जिस दिन लोग ये डिमांड करने लगेंगे कि हम पंचायत विकास सूचकांक में देखेंगे कि हम प्रगति कर रहे हैं या नहीं कर रहे हैं, उस दिन अपने आप विकास जो है वास्तविक रूप में धरातल पर वो स्पष्ट होने लगेगी, दिखने लगेगी। तो मेरा आपसे यही निवेदन है, ज्यादा समय मैं नहीं लूंगा, माननीय मंत्री जी भी अभी आप लोगों को संबोधित करेंगे, उनके जो आशीर्वचन हमें यहां पर मिलेंगे और जो आने वाले सत्रों में हम लोगों का डिस्कशन होगा, उसके बाद जो फाइनल सेशन होगा जिसमें हमें वे फॉरवर्ड की बात करनी होगी, उस पर हम लोग सम्मिलित रूप से सभी के मतों को, सभी के विचारों को सुनने के बाद वी वुड बी एबल टू अग्री ऑन एन अग्रीड वे फॉरवर्ड, जिसमें सभी राज्य, सभी स्टेक होल्डर्स सहमति व्यक्त करेंगे कि हमें आगे की ये दिशा है, ये रणनीति हमारी होगी। तो पुनः मैं आप सभी लोगों को धन्यवाद देता हूं कि आप लोगों ने इसमें प्रतिभाग किया है, और मुझे विश्वास है कि आज के इस वर्कशॉप के अच्छे निष्कर्ष निकलेंगे और दूरगामी प्रभाव इन सारे इनिशिएटिव्स के होंगे। थैंक यू।